Hey there, hello everyone. So I'm Dr. Tejaswini. I gave this recent FMG that was held on 20 January 2024. And it was my first attempt. I scored 187, really proud about that. And you can call me doctor now. So today I'm gonna answer the questions regarding what strategy I followed, what notes I followed, my source, n number of popular questions jo kabhi mere bhi sawal the. So I feel very blessed and fortunate right now that I can share this and I'm in position to share this knowledge with you guys. So very first question that I had when I started my preparation itself was, is it possible to crack the exam in 6 months? Yes, a very big yes. And ज़्यादा motivate होने की ज़रूरत नहीं कि 6 साल कुछ नहीं पढ़ूंगा. And start early. I mean, मेरा knowledge zero तो नहीं था. I used to prepare for exams and concludings and other stuff also. I did my job also there, so didn't had much time. Had my own reasons. But start early. If you are in second year, start. Third year, start. Fourth year, start. Fifth year, start. Sixth year, You need to start. If you have 6 months in hand, or even नहीं 6 months तो चाहिए. You can bag good marks with 6 months. Okay, my source. That's a very big question, especially for first timers. Cerebellum ले, Preplanner ले, Marrow ले, Mist ले, NLC ले, क्या ले, DAMS ले, क्या ले? There are n number of sources, and all the sources are so good. They are amazing. All teachers are amazing. Everything is just on point. So my opinion is source doesn't matter. It doesn't. Choose any source. Any source. What matters is perseverance, hard work, and most important, mindset. Okay? You should be very clear. आपकी जो रन नीति है, if that is correct, तभी तो आप रन भूमि में फतेह कर पाओगे. That means like if your strategy is perfect, only then you will be able to taste success, right? So yeah, I'll talk about strategy. Okay, about source, if personally you will ask me what I followed, so I'll say it's Cerebellum, especially Cerebellum, all subjects, rapid revision. But what really helped me during exam, more than rapid revision, it was my GTs. I'll talk about it in the later part, okay? So we talked about, is it possible in 6 months? Yes, it is possible. What about source? Any source, okay? And my source was Cerebellum, but any source, seriously. Notes. Okay, source ke baad notes ka question aata hai. Notes kaise prepare kare? Handwritten ya fir printed? Very big question. I also struggled with this question a lot because time bahut kam tha, likhne mein bahut time jata tha. But time jaye to jaye. I prepared all my notes. I used to write everything. And also I'm a very schematic person, as you can see. Very schematic. Every time I used to draw, and it made things very simple. Very simple to understand. So draw as many things as you can. Teda meda insaan banana hai, bana do. Bones banane hai, bana do. Like, remember this. See this. कैसे भूल पाऊंगी मैं? इतने अच्छे ड्राइंग है तो कैसे कोई भूलेगा? सो ट्राई टू मेक योर नोट्स एज फनी एज यू कैन. द आर्ट इज टू कंडेंस 200 पेजेस इनटू 20 पेजेस. दैट्स द आर्ट अबाउट. आई ऑल्सो हैव रिटन दिस मेनी बुक्स इन 6 months. एंड ऑब्वियसली आई हैव टू टॉक अबाउट 20th बुक. सो आई हैव 220th बुक्स. One big, one small, छोटी कॉपी बड़ी कॉपी. एंड इट्स वेरी इंपॉर्टेंट क्योंकि एग्जाम के पहले व्हाट आई डिड वाज आई वेंट थ्रू दिस. एंड 10 क्वेश्चन तो इसी में से आ गए. नॉट इवन गोना लाई, सीरियसली, लाइक दिस इज प्योर गोल्ड. इट्स प्योर गोल्ड. और खुद का गोल्ड अलग होता है, ठीक है? आप बोलोगे कि इसका PDF बना के दे दो दीदी, तो नहीं भाई, नहीं. हर एक का अलग गोल्ड है, ठीक है? शायद मेरा वाला गोल्ड आपको पसंद ना आए. So it depends. You have to make your own 20th book. Okay? ठीक है. कौन सा? हाँ, I forgot to tell you, half all my workbooks are in my tablet. So last time I checked कि मेरा storage कितना खा रहा है मेरे notes. 13 GB.
13 GB, 13 point something GB. ओके, बेसिकली मेरा वाला तो राइटिंग था, लेकिन बहुत लोगों का प्रिंट आउट से भी हो जाता है, तो जैसे आपकी मर्जी, इट्स पर्सनल चॉइस, पर्सनल प्रेफरेंस, राइट? तो वॉट एवर वर्क्स बेस्ट फॉर यू. आई, फॉर मी इट्स राइटिंग, फॉर यू फिगर दैट आउट. ओके, सो वॉट नेक्स्ट क्वेश्चन. हाउ मेनी GTs आई गेव? आई गेव अराउंड 20 GTs. And I went through all the questions, all the 300 questions. मतलब question गलत है, सही है, doesn't matter. सही है तो skip कर देना. क्या पता अगर मैंने तुक्का मारा और वो सही निकला, तो ऐसे थोड़ी चलता है. So I read explanation of all 300 questions. And I think my GT game was very, very strong. And that immensely, immensely helped me. Like, think of it as your notes. पढ़ाई कर रहे हो आप, ऐसे GT पढ़ो कि ये क्वेश्चन यार, ठीक है ठीक है. द एक्सप्लेनेशन इज माई नोट्स, मोस्ट इम्पॉर्टेंट पॉइंट ऑफ द एरा. आई मीन, आई डोंट इवन नीड टू से दिस, एवरीवन नोज दिस, लेकिन फिर भी गलती करते हैं. पूरे के पूरे 19 सब्जेक्ट्स करके जाओ, अगर आप, मैंने पेपर देखा है भाई, अलग दुख दर्द. यू विल प्रिपेयर ऑल 19 सब्जेक्ट्स, बट इन पेपर यू वॉन्ट सी 19 सब्जेक्ट्स. बट वो कौन से 4-5 सब्जेक्ट्स में खेलेंगे ये आपको नहीं पता, तो इसी के लिए पूरे के पूरे 19 सब्जेक्ट्स करने ही है. देयर इज नो अदर ऑप्शन. मोस्ट ऑफ द चंक वाज कवर्ड बाय पीएसएम, गायनी, ऑफ द ईएनटी के इतने सारे क्वेश्चंस है. मतलब लाइक फॉरेंसिक का मैंने तो आईपीसी इतना लर्न किया था. राइट नाउ आई एम जस्ट गोना रैंट, बिकॉज़ आई रियली नीड टू रैंट. इतने सारे आईपीसी, इतने सारे सीआरपीसी, इतना सब कुछ लर्न किया था, लेकिन फॉरेंसिक का कुछ नहीं आया. सिर्फ दो क्वेश्चन आए, वो वाला भी सिर्फ लाइक हैंगिंग वाला, कुछ तो भी शीथ वाला. आई मीन क्या था. अरे, वन क्वेश्चन आई रियली हैव टू डिस्कस, जो फॉरेंसिक का क्वेश्चन आया उसके लिए तो सीआईडी भी फेल है. क्वेश्चन क्या था, मर्डर हुआ है. ओके, दिस इज वेरी इंटरेस्टिंग, बिकॉज आई वाज आल्सो लाइक, ये कैसे दे दिया इन्होंने. क्वेश्चन ये था कि मर्डर हुआ है, एंड सो यू नो पुलिस जाके सारे एविडेंसेस कलेक्ट करती है. सो देर इज अ हैंडकरचीफ फिल्ड विद, उस पर ब्लड के छींटे हैं. ओके, तो आप हैंडकरचीफ को कैसे रखोगे? ऑप्शंस थे इन पॉलिथिन बैग, और क्या था, हैंडकरचीफ को ऐसे फोल्ड करोगे कि इधर का स्टेन इधर के ब्लड स्टेन से जुड़ जाए, एंड बस इतना ही था. इधर का स्टेन इधर के ब्लड स्टेन से जुड़ जाए ये, और यू विल रैप इट इन न्यूज़पेपर. ये तीन ऑप्शन हो गए ना. हाँ, चौथा क्या था, चौथा पता नहीं. ठीक है, तो ये क्वेश्चन था भाई. मेरे दिमाग सच में, आई वाज लाइक, आई लेट मी रिकॉल ऑल द सीआईडी एपिसोड्स, एंड आई वाज लाइक, नहीं यार, पता नहीं क्या मार्क करके आई, ये भी भूल गई मैं. तो ऐसा क्वेश्चन था. सो नाउ यू नो व्हाट टाइप ऑफ क्वेश्चंस कम. अराउंड 50 क्वेश्चंस आर वेरी इजी, एनी एवरीवन विल गेट दैट. ओके, बट इजी क्वेश्चंस का भी एक ट्रिक होता है, वी टेंड टू ओवरथिंक एंड गलत मार्क करके आ जाते हैं, तो उसमें गलती नहीं होना चाहिए. बट उससे ओवरऑल अगर आपको लगने लगेगा पेपर इज वेरी इजी, ओके, नाउ 50 क्वेश्चंस आर वेरी इजी. 50 क्वेश्चंस आर एब्सोल्युटली बाउंसर्स. Bouncers, ओके. तो एंड 100 क्वेश्चंस आर टफ बट डूएबल, एंड 100 क्वेश्चंस आर प्रिटी टफ, डूएबल ऑल्सो बट प्रिटी डिफिकल्ट. ओके, तो ऐसा सा क्वेश्चन पेपर बनता है. 50 इजी, 50 bouncers, 100 difficult बट डूएबल, 100 वेरी डिफिकल्ट, वेरी डिफिकल्टली डूएबल. ओके, आई होप दिस गेव यू अ वेरी क्लियर व्यू ऑफ क्या आएगा पेपर में. पेपर इजी नहीं आता, ये गलती मत करना. दिस चैनल इज नॉट फॉर यू नो मनी, दिस चैनल इज फॉर माई फ्रेंड्स, एंड दिस इज फॉर FMGs, दिस इज डेडिकेटेड फॉर FMGs. मैं चाहती हूँ FMGs का ऐसे नाम हो ना, लाइक देर शुड बी नो सॉर्ट ऑफ इन्फीरियोरिटी कॉम्प्लेक्स राइट नाउ, बिकॉज स्टडी पैटर्न, एग्जाम पैटर्न, एवरीथिंग इज सेम. ओनली वी हैव वन एडवांटेज कि नेगेटिव मार्किंग नहीं है, बाकी तो सब सेम है यार, सब सेम है. तो FMGs हो तो कम नहीं समझो खुद को, ठीक है, लेकिन ज़्यादा भी मत समझो, एकदम ऐसे मतलब लाइन में रहो, ट्रैक में रहो. ओके, सो लेट इज जस्ट समराइज क्या क्या बोली मैं यहाँ तक. सोर्स था मेरा सेरेबेलम, लेकिन आप कोई भी सोर्स उठा लो, ठीक है. हाउ मेनी GTs आई गेव अराउंड 20 GTs. ओके, एंड डू ऑल 19 सब्जेक्ट्स, राइट?
ओके एंड मेक योर ओन 20th नोटबुक. ओके दिस इज वेरी इंपॉर्टेंट पॉइंट, वेरी इंपॉर्टेंट, क्योंकि आप बैठ के 19 सब्जेक्ट तो नहीं पढ़ सकोगे ना एंड ऑफ द डे. और वो कब होंगे, व्हेन यू कंसाइज इट into something digestible, and that digestible thing is your 20th book. मेरे पास दो है, ठीक है, आप तीन बना लो लगे तो, but concise it. और तीन books तो आराम से कर सकते हैं एक दिन में. Let me come to my strategy, which I would say is a very gold strategy. ये तो कोई sponsor कर दो यार, इसके पैसे मिलने चाहिए मुझे. Okay. मेरी ओवरऑल स्ट्रैटेजी बताती हूँ मैं. 6 months थे, माई गोल वॉज वेरी क्लियर, मरो या करो. 50-60 लाख गए हैं इसके ऊपर, डिग्री के ऊपर. मरना तो नहीं है, ठीक है, तो फिर करना ही है, अभी बचे ही क्या है, तो करो फिर, ठीक है, हो जाता है. सो दिस इज द ओवरऑल स्ट्रैटेजी, मेरी रणनीति. नाउ अलाउ मी टू ब्रेक इट डाउन फॉर यू. ओवरऑल स्ट्रैटेजी वॉज कंप्लीट रैपिड रिविजन ऑफ ऑल 19 सब्जेक्ट्स इन 2 months. देखो दिमाग में 2 months रखो, मैंने दिमाग में 2 months रखा था. 2 months का 3 months हो सकता है, 3.5 महीना भी हो सकता है. It took me around 3 months, I would say, but मैंने सोचा था 2 months में करूँगी, that was my strategy. तो जो 3 महीने में आप कर रहे हो rapid revision, तो उसमें आप बस पढ़ रहे हो पढ़ रहे हो पढ़ रहे हो, ऐसे नहीं होता. This also was very helpful for me, was revision. और revision का मेरा एक pattern था. सो रिविजन इज वेरी इंपॉर्टेंट. रिविजन स्ट्रैटेजी मेरी 3 महीने की, पहले 3 महीने की ये थी. आई एम कम्प्लीटिंग ऑल रैपिड रिविजन ऑफ ऑल द सब्जेक्ट्स, बट साइड बाई साइड आई एम रिवाइजिंग. ऐसे अंधाधुंध कैसे भी रिवाइज करना, वो वाला नहीं सीन था मेरा. मेरा सीन ये था कि 7, 10, 15, 30, दैट वॉज माई गोल. मोटो था मेरा 7, 10, 15, 30. मतलब कोई भी सब्जेक्ट खत्म होने के बाद वहाँ से काउंट करो, 7th डे पे आपको फिर से वो सब्जेक्ट पूरा रिवाइज करना है, फिर ख़त्म होने के 10वें दिन पे भी आपको रिवाइज करना है, 15th डे पे रिवाइज करना है, 30th डे पे रिवाइज करना है. ओके, 7, 10, 15, 30. सो यू मेक अ होल चार्ट एंड इन दिस 3 months यू आर रिवाइजिंग दिस 4 times. ऑल द सब्जेक्ट यू आर रिवाइजिंग इट 4 times. ओके, सो 4 revisions आपकी हो गई है पहले 3 महीने में. इट्स कम्प्लीटली डूएबल, ठीक है. ये तो ऐसे बोलना ही नहीं कि नहीं हो पाएगा भाई, हो पाता है. पूरा दिन अगर आप स्टडी को दोगे, कम्प्लीटली डूएबल. बट यू हैव टू गिव ऑल दिस 6 months. 6 months में आपको अलाउड क्या है, खाना अलाउड है, पानी पीना अलाउड है, नहाना अलाउड है, पढ़ी करना अलाउड है, बस इतना ही अलाउड है. और पढ़ना अलाउड नहीं है, पढ़ना नेसेसरी है, और सिर्फ पढ़ना है, ठीक है. सो इट्स कम्प्लीटली डूएबल, बट ऑल यू हैव टू डू इज स्टडी, दैट्स ऑल. अब 6 साल नहीं गए तो 6 महीने तो करना ही पड़ेगा ना, ठीक है. ओके, सो आई हैव कम्प्लीटेड द स्ट्रैटेजी ऑफ 3 months. पहले 3 महीने का पूरा हो चुका है, नेक्स्ट लास्ट 3 महीने जो बचे हुए हैं उसमें के भी 2 महीने या फिर 1.5-2 महीना मैंने एक स्ट्रैटेजी फॉलो की, वो ये कि आई डिवाइडेड माई डे इंटू 3 slots. 3 slots according to morning, afternoon, evening. But I divided the slots according to the length of the subject. Small subjects, intermediate subjects wala slot and major big subject wala slot. So during morning time, I used to take up any intermediate subject like ophtha, ENT, pediatrics, aise sare subject. Main se koi bhi ek kar leti thi main din mein. 12 baje tak ka mera ek slot tha. फिर उसके बाद 12 से 4 या 5 तक के इट वॉज़ माई बिग सब्जेक्ट वाला स्लॉट. मीन्स लाइक PSM कर लूँगी या फिर गायनी कर लूँगी या फिर पैथो मेरे लिए बड़ा था, या फिर माइक्रो कर लूँगी. ऐसे कोई भी बड़ा सब्जेक्ट में से एक सब्जेक्ट कर लूँगी मैं, जितना हो पा रहा उतना. ऐसे नहीं कि एक ही दिन में पूरा हो जाएगा, नहीं, बट लाइक या उसके क्वेश्चन ही सॉल्व कर लूँगी या फिर उससे रिलेटेड कुछ तो भी करना है. एंड देन लास्ट वाला जो स्लॉट है, आई यूज टू गेट वेरी टायर्ड ऑब्वियसली स्टडिंग दिस मच, मतलब दिमाग तो हो ही जाता है. तो लाइक स्मॉल सब्जेक्ट्स, एनेस्थेशिया या फिर साइकेट्री, रेडियो, ऑर्थो, ऐसे स्मॉल सब्जेक्ट्स में का कोई भी एक सब्जेक्ट उठा लो, एक के आप तो 2 भी कर सकते हो, वो कर लो, ठीक है. तो दैट वॉज माई स्ट्रैटेजी फॉर 4th and 5th month. बचा आया अभी 6th month. 6th month में आई डिड अ थिंग. 3 slots जो थे, आई डिवाइडेड इट इंटू 6 slots नाउ. तो 6 slots, 6 subject एवरी डे. उसमें का थोड़ा थोड़ा होता था. आई यूज टू सॉल्व क्वेश्चन, यूजअली क्वेश्चन सॉल्व करती थी वो सब्जेक्ट्स से रिलेटेड.
एंड ड्यूरिंग 15 डे का मेरा अलग स्ट्रैटेजी है, आई विल शेयर दैट टू यू इन कॉन्जिक्यूटिव वीडियोस. अभी तो टाइम है ना, तो बिकॉज आई कैन शो इट टू यू. इतने सारे स्ट्रैटेजीज बना के रखे थे ना मैंने, बट आई फॉलोड इट ऑल्सो. दैट आई स्टार्टेड फ्रॉम थर्ड ऑफ जनवरी टिल 19th. ओके, एग्जाम से एक दिन पहले तक का सब कुछ था मेरा. एंड वॉट हेल्प मी इमेंसली वाज ऑल्सो एंकी. आई स्टार्टेड यूजिंग एंकी ड्रॉइड एंड इट वॉज अ गेम चेंजर फॉर मी. आई विल ऑल्सो मेक अ वीडियो अबाउट इट एंड इफ इट्स पॉसिबल आई कैन शेयर माई डेक्स दैट आई मेड फॉर माइक्रोबायोलॉजी एंड पैथो. आई मीन लाइक उसमें से क्वेश्चन है यार, उसी में से क्वेश्चन है. सो आंकी इज़ द बेस्ट, बट इट्स वेरी टाइम कंज्यूम. हाँ, स्ट्रैटेजी तो पूरी बता दी. पहले 3 महीने में आपको रैपिड रिविजन कम्प्लीट करनी ही करनी है. 3 महीना आपका मैक्स डेट है. वैसे तो 2 महीने में हो जाए तो बहुत ही बेहतर है. 3 महीने में आपका रैपिड रिविजन हो जाएगा हर एक सब्जेक्ट का. उसी के साथ साथ 4 बार रिवाइज करके भी हो जाएगा. ठीक है, यू हैव टू डू इट, देर इज़ नो अदर ऑप्शन. फिर उसके बाद 4th और 5th मंथ में आपको दिन को 3 स्लॉट में डिवाइड करने का है. स्मॉल सब्जेक्ट, इंटरमीडिएट सब्जेक्ट, बिग सब्जेक्ट. आई यूज्ड इंटरमीडिएट सब्जेक्ट. सुबह उठते साथ इंटरमीडिएट बड़ा देख के डर जाएगा दिमाग. इंटरमीडिएट के बाद बिग वाला ले लो, फिर एग्जॉशन के मारे आपको स्मॉल ही लेना पड़ेगा उसके बाद. ओके, एंड देन लास्ट वाले मंथ में 6 सब्जेक्ट्स पर डे वाला स्ट्रैटेजी. ठीक है, दैट वॉज माई स्ट्रैटेजी गाइज. ओके, उसके बाद रैंडम पॉइंट्स कौन से. हर एवरी पर्सन इज़ वेरी डिफरेंट. किसी को ये वाले सर का पसंद आता है, किसी को ये वाले सर का समझ में आता है. सो इट्स योर पर्सनल चॉइस. फॉर एग्जाम्पल, फॉर मी सेरेबेलम के ऑफ्था के सर का थोड़ा समझ में नहीं आ रहा था मुझे. ऑब्वियसली एवरी सर इज़ वेरी गुड, वेरी गुड, वेरी अमेजिंग. आई हैव नो वर्ड्स, लाइक द अमाउंट ऑफ एक्सपीरियंस एंड मतलब गॉड लेवल के है सारे सर. बट अपना अपना तरीका होता है कि इनका समझ में आ रहा है, इनका नहीं आ रहा. तो दैट्स प्रिटी नॉर्मल, प्रिटी नेचुरल. तो मैंने ऑफ्था के लिए अनुराधा धवन मैम का किया था. 6 आवर्स का वीडियो था यूट्यूब पे. आई डिड दैट. ओ माई गॉड, आई यूज यूट्यूब अ लॉट. एंड लेट मी टेल यू, देर आर सो मेनी अमेजिंग टीचर्स ऑन यूट्यूब. मेरे पास प्रेपलाडर तो नहीं था, बट आई डिड माई पैथो एंड माइक्रोबायोलॉजी सिर्फ और सिर्फ LRR, सिर्फ और सिर्फ प्रीति मैम. I really want to touch her feet and I would recommend Preeti ma'am. Like बाकी कोई सब्जेक्ट का मुझे नहीं पता, लेकिन पैथो और माइक्रो आपको प्रीति मैम से ही करना है. दिस इज माई पर्सनल रिकमेंडेशन. मतलब ऐसे चिल्ला चिल्ला के बोलना चाहती हूँ मैं, क्योंकि प्रीति मैम ने जो LRR जो 2 घंटे में डिस्कस किया, 2 घंटे में, वो उसी के ऊपर क्वेश्चन आए. सो दैट मैम इज अ गॉडेस. नो वन कैन चेंज दिस फैक्ट. इट्स अ यूनिवर्सल ट्रूथ. शी इज गॉडेस मैम, शी इज गॉडेस. मे गॉड ब्लेस हर ऑलवेज. ठीक है, और स्मार्ट वर्क करना है. स्मार्ट वर्क, हार्ड वर्क, ये बहुत सुना है हमने, लेकिन डू यू फॉलो इट? यू हैव टू फॉलो, यू हैव नो अदर चॉइस. ठीक है, करना ही है. 6 मंथ्स में आपके पास और कोई चारा भी नहीं है. वट इज स्मार्ट वर्क? डायरेक्ट क्वेश्चन भी तो आते हैं ना. आई टोल्ड यू 50 क्वेश्चन आर वेरी डायरेक्ट, वेरी स्टूपिड क्वेश्चन आते हैं 50 वाले. तो वो जो टॉपिक होते हैं, फॉर एग्जाम्पल वाइटमिन्स, तो भर भर के आए इस बार वाइटमिन टॉपिक ब्रो. लाइक 6 to 10 questions आई थिंक. क्या है ये 6 to 10 questions? बहुत क्वेश्चन है. एक क्वेश्चन तो ऐसे था कि आयरन एब्जॉर्प्शन इज इनहिबिटेड बाय, एंड ऑप्शंस वर वाइटमिन सी, वाइटमिन ए, वाइटमिन डी, टी. द आंसर ऑब्वियसली इज टी, बट आई एम कंफ्यूज्ड. क्वेश्चन में आयरन एब्जॉर्प्शन ही था ना. ओके, प्लीज़ कमेंट कर दो जिन्होंने भी पेपर दिया है. आई थिंक आयरन एब्जॉर्प्शन ही था. आई एम नॉट यूजुअली रॉन्ग इन सच क्वेश्चंस. सो अगर हमें पता है कि विटामिन टॉपिक इज वेरी इजी डूएबल और उसमें से सिंपल क्वेश्चंस आने वाले हैं, तो करो. मतलब लाइक डिफिकल्ट क्वेश्चन आप सॉल्व कर रहे हो, उसका आपको ऐसे 10 मार्क नहीं मिलेंगे जैसे स्कूल में मिलता था कि डिफिकल्ट क्वेश्चन सॉल्व किया और 5 मार्क का क्वेश्चन रहता. नहीं, इधर सारे क्वेश्चन 1 ही मार्क के हैं. सो इफ यू आर इजीली गेटिंग 50 मार्क्स, 50 मार्क्स को ठोकर क्यों मारनी है आपको डिफिकल्ट वालों के पीछे भाग के. 50 आपको पक्के करनी करने हैं. तो सच टॉपिक्स आई विल ऑल्सो शेयर ऑल द टॉपिक्स. आई मीन अभी बहुत लंबा हो रहा है ये.
वीडियो काटना पड़ेगा. सो या व्हाटएवर क्वेश्चंस प्लीज कमेंट कर दो. मैं थक गई हूँ. आदत नहीं है इतना बोलने की. बट आई वॉन्ट एवरी वन टू पास. इट ब्रेक्स माई हार्ट. मैं सोच भी नहीं सकती क्योंकि रिजल्ट से पहले मेरी क्या हालत थी वो मुझे ही पता है. रिजल्ट के बाद राइट नाउ आई एम वेरी काम, चर्पी, वेरी चीयरफुल. बट आई नो वॉट माई फ्रेंड्स आर फेसिंग एंड नो वन शुड फेस दिस. यू कैन डू इट. So now if you have any remaining doubts, queries, personal questions hai regarding preparation, kya khana chahiye wagaira, aise bhi question hai chalega. Comment kar do. I will try my best to answer each and every comment. Theek hai, ye mera mission hai ki internship se pehle har koi pass ho jaye yaar, bas pass ho jaye and ho jayenge. Aap nahi to aur kaun hoga. Chale, bye.